आज की वीडियो है अबाउट रिपेयरिंग वाइपर ब्लेड्स। अब आधे लोग कहेंगे यार रिपेयर करने की क्या नीड है, सस्ते आते हैं, चेंज ही कर लो। द थिंग इज़ कि आई यूज़ दिस हेला एरोडायनामिक वाइपर्स। तो अब इसमें नए लेने में दिक्कत ये है कि ये एक पीस 900 रुपये का है, जो मैंने अभी 3 महीने पहले ख़रीदा था। बट उसकी जो रबर है वो कट गई है। तो अब इतने में तो जितने का ये एक वाइपर है, इतने को 3 गाड़ियों के सेट आ जाएं वाइपर के। तो आई बॉट दिस 26 इंच वाइपर, जिसकी मैं ये जो आपकी नीचे की रबर स्ट्रिप होती है, कॉन्टैक्ट स्ट्रिप, उसे रिमूव करूँगा और इसमें लगाएंगे और 2 इंच के आसपास ट्रिम कर देंगे। तो बहुत ईजी है इसे उतारना। जैसे अगर आप देखेंगे तो ये यूजुअली लो क्वालिटी के होते हैं। अगर आप इसे एक तरफ से पुल करते हैं, दूसरी तरफ से करते हैं, तो ये मूव हो जाते हैं, इनकी पूरी रबर स्ट्रिप बाहर आ जाती है। तो बस हमें ऐसे ही निकालनी है और दूसरे में फ़िट करनी है। जैसे देख सकते हैं मैंने वाइपर आर्म को पूरा डिसअसेंबल कर दिया है। एक तरफ से निकल गई, उसके बाद इसकी जो सपोर्ट रॉड्स होती हैं वो भी निकाल दी हैं और हमारे पास अब आ गया है बेसिक जो रबर एलिमेंट होता है जो आपके विंडस्क्रीन को क्लीन करता है। अभी इसके ऊपर प्रोटेक्टिव लेयर लगी हुई है, मैं जानबूझ के नहीं उतार रहा हूँ कहीं हाथ से दबे ना, तो ये हम बाद में ही उतारेंगे लगाने के। अब जैसे इसको खोला है वैसे दूसरे वाले को भी खोलना है। अब बिल्कुल वैसे ही इसको भी खोल दिया है। अब हमें जिस तरीके से हमने खोला है बिल्कुल वैसे ही उल्टे तरीके से हमें इसे वापस भी लगाना है। तो इजी है, कुछ ज़्यादा बड़ा काम नहीं है। अगर आपके वाइपर्स आप यूजुअली यही वाले यूज़ करते हैं तो चेंज ही कर दीजिए, क्योंकि ये इसमें जंग वगैरह भी लग जाता है थोड़े टाइम के बाद। लेकिन अगर आप कुछ ऐसा यूज़ कर रहे हैं तो आप उसे दोबारा यूज़ कर सकते हैं। लाइक आई हैव डन इट, आधे से ज़्यादा कर चुका हूँ। हम थोड़ा ध्यान से देखें तो इसको दबा के इसके अंदर से प्रेस करना पड़ेगा। तो काम इजी है बट थोड़ा पेशेंस वाला है, किया जा सकता है आसानी से। एंड फाइनली वाइपर ब्लेड्स की जो आपकी लाइनिंग होती है वो चेंज हो गई है। अभी चला के देखते हैं इसको, ये कैसे चलता है। हल्की सी स्ट्रीक के अलावा बाकी सारा कुछ ठीक है, गुड टू गो।